कस्टमर का कहना था कि 1.5 साल हो गया लेकिन कभी सर्विसिंग नहीं की जैसे कि आप देख सकते हो फिल्टर की हालत बहुत बुरी हो चुकी है। तो फिर हमने क्या किया, वेट सर्विसिंग। आप पानी देख सकते हो। वो सर्विसिंग का वीडियो नहीं बनाया क्योंकि मैं अकेला आया था, इसलिए वीडियो नहीं बना पाया उसका। आउटडोर का तो बनाए, देख सकते हो आप। आउटडोर में ज़्यादा डस्ट नहीं था क्योंकि ये मतलब बाहर ही है तो बारिश से क्लीन हो जाता है। चलो मार देते। और सर्विसिंग के बाद तो कूलिंग तो बिल्कुल टॉप क्वालिटी की आ रही है।